अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बहुत से मेंबर को ये मसला आता है कि जब भी वो अपने मोबाइल के अंदर वॉइस सुनते हैं या फिर कोई भी कॉल वगैरह आती है तो उनके मोबाइल की जो स्क्रीन है ऑफ हो जाती है, बिल्कुल आवाज़ जो है नहीं आती। थोड़ी बहुत आवाज़ आती है, वो भी पीछे स्पीकर लगा होता है, वहाँ से थोड़ी सी आवाज़ आती है, ठीक है। बट जो है यहाँ पे नीचे वाले स्पीकर काम नहीं करते, बड़े स्पीकर जो होते हैं वो काम नहीं करते, स्क्रीन भी ऑफ हो जाती है, ठीक है। तो इसका जो सोल्यूशन है आज इस वीडियो के अंदर होने वाला है। यहाँ पे अगर मैं वॉइस चलाऊँगा तो अभी जो है यहाँ पे स्क्रीन ऑफ हो जाएगी, ठीक है। अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इसलिए वॉइस नहीं चला सकता। तो इसको किस तरह से आप लोगों ने करना है ये आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आप लोगों ने अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को माई फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक मोबाइल नंबर मिलेगा, मेरा जो है यहाँ पे आ जाता है वर्जन इन्फो के अंदर आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखें मोबाइल नंबर इस तरह से लिखा हुआ है, इसके ऊपर ना आप लोगों ने ऐसे क्लिक करते रहना है, ठीक है। जब यहाँ पे पैटर्न आ गया मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, एक मिनट। तो यहाँ पर आप लोगों ने अपना पासवर्ड लगाना है। तो यहाँ पे जब आ जाएगा ना यू आर नाउ डेवलपर, ठीक है, उसके बाद आप लोगों ने पीछे आ जाना है। पीछे आने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे मेरा सिस्टम आ गया है, सिस्टम के वाला ऑप्शन आप लोगों को ने ढूंढ लेना है, उसके बाद इसको नीचे करना है। तो यहाँ पर देखें डेवलपर ऑप्शन आ चुका है। अगर आप लोगों को ये ऑप्शन नहीं मिल रहा, वैसे आप लोग सर्च भी कर सकते हो, ठीक है। ऐसे यहाँ पे DEV, तो यहाँ पे जो है इसको ऐसे सर्च करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा। एक मिनट, अभी फ़िलहाल यहाँ पे नहीं आ रहा, एक मिनट, ये आ चुका है, ठीक है। DEVL लिखोगे तो यहाँ पे आ जाता है डेवलपर ऑप्शंस। तो यहाँ पे ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों ने थोड़ा सा नीचे आना है, ठीक है, यहाँ पे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे आ जाएगा क्विक सेटिंग डेवलपर टाइल्स, ठीक है। तो ये ऑप्शन आप लोगों को जब मिल जाएगा तो यहाँ पर आप लोगों ने करना है कि इसको ऑन करना है। सेंसर ऑफ वाला ऑप्शन जो है इसको ऑन कर देना है अपने। जब आप लोग इसको ऑन कर दोगे तो आप लोगों ने इसको नीचे शट डाउन करना है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो है एक और ऑप्शन मिल जाएगा, ये देखें सेंसर ऑफ का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। जब ये आ जाएगा फिर समझिए आपका काम हो गया। तो यहाँ पे देखें अभी फ़िलहाल ये आ चुका है, एक मिनट। अच्छा, तो यहाँ पे जो है हमने ये सेटिंग ऑन कर ली है, इसको आप लोगों ने किस तरह से यूज़ करना है। जब ये सेटिंग ऑन हो जाएगी इसको आप लोगों ने बैक कर देना है, ठीक है। जब भी आप लोग जो है वॉइस सुनने लगोगे तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है कि वॉइस को ऑन करना है। अगर आपका मोबाइल ऑफ हो जाता है, स्क्रीन ऑफ हो जाती है, तो आप लोगों ने क्या करना है, इस सेंसर को ऑन करना है, ठीक है। मैं इसको ऑन नहीं कर सकता क्योंकि मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो इसको आप लोग ऑन करोगे, फिर जो है जब आप वॉइस सुनोगे फिर जो आपकी वॉइस बिल्कुल साफ़ क्लियर आपको सुनाई देगी नीचे वाले जो स्पीकर है वहाँ से, ठीक है। ठीक है, जब आप लोग वॉइस या कॉल सुन लोगे उसके बाद आप लोगों ने इस ऑप्शन को ऑफ़ कर देना है, ठीक है। सेंसर वाले ऑप्शन को आप लोगों ने ऑफ़ कर देना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोग इसको ऑन रखोगे तो दूसरे सेंसर्स भी काम नहीं करेंगे। जैसे कि फ़ोन रिकॉर्डिंग, जैसे मैं बोल रहा हूँ तो मोबाइल को मेरी आवाज़ नहीं सुनाई देगी। मतलब आप लोग जो है अगर ये सेंसर ऑन करके वॉइस करोगे तो आपकी वॉइस जो है आगे नहीं जाएगी, ठीक है। इसलिए ये सेंसर इसलिए है कि अगर आप लोग कोई आपका मोबाइल की स्क्रीन ऑफ हो जाता है तो आप लोगों ने वॉइस सुनना है तो इसको ऑन करें, ठीक है, सेंसर को ऑन करें, तो उसके बाद वो इसको सुने, आपका मोबाइल जो है ऑफ़ नहीं होगा। बाकी दोस्तों ये थी आज की ट्रिक, अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना और प्यारा सा रिएक्ट ज़रूर